15,000 15,000 15,000 15,000 15,000 भैया 15,000। क्या कर रहे हो? 15,000 क्या ये? 15,000 में फ्रंट लोड दे रहे हैं भैया। 15,000 में दे रहे हैं? 15,000 डिस्काउंट दे रहे हो? 15,000 में फ्रंट लोड दे ऐसी मशीन दे रहे हैं हम। कोई सा भी ब्रांड लो। ये लो, कोई सा ब्रांड लो, LG लो, सैमसंग लो, वोल्टास लो, IFB लो। और कौन कौन से साइज है भैया इसके अंदर? भैया साइज मिलेगा 6 किलो 6.5 किलो और ब्रांड वारंटी के साथ दे रहे हो? ब्रांड वारंटी के साथ मिलेगी। ये पूरा स्टॉक वॉशिंग मशीन का होने वाला हाँ, है? ये पूरा वॉशिंग मशीन का स्टॉक होने वाला है सेमी भैया। ऑटोमेटिक कितने रुपए शुरुआत है सर? भैया 5,000 रुपए की। और टॉप लोड भैया 6,000 रुपए की। सारे ब्रांड? सारे ब्रांड। सिंगल पीस ये मिल जाएगा? सिंगल पीस भी मिल जाएगा इसी रेट में? इसी रेट में। तो आना कहाँ बता दो एक बार। ये आना है आपने मोती नगर दिए गए नंबर पे कॉल करना है। और किसी को बल्क बिल्डिंग करना है तो कहाँ आना पड़ेगा? मुंडका में आना पड़ेगा। तो स्क्रीन पर नंबर चल रहा है, कॉल करके ऑफर को ग्रैब करो। ऑल ओवर इंडिया डिलीवरी की फैसिलिटी अवेलेबल है सारी जगह।